तुम ये समझ रहे थे निशाने पे आ गया, मैं घूम फिर के अपने ठिकाने पे आ गया। दरबान से उलझने का ये फायदा हुआ, बाहर वो मेरे शोर मचाने पे आ गया। तारीफ उसके काम की महंगी पड़ी मुझे, वो शख्स अपने दाम बढ़ाने पे आ गया। माहौल साजगार बनाने की देर थी, मालिक मकान मुझको उठाने पे आ गया। फिर जाने क्या हुआ कि मेरी प्यास मर गई, जिस वक्त मैं कुएं के दहाने पे आ गया।